चाहे सो जमींदार चाहे सो माहीगीर चाहे टूरिस्ट असर पे सरसी मजूरन पे ये असर मौसम रूद बसान शीन बागन बस सग मिलान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू व्हाट सेज। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको हमेशा आफियत में रखे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कश्मीर में चिले कलान चल रहा है, जो कि सर्दी का सबसे सख्त 40 दिन का अरसा है। चिले कलान की बात करें तो इसमें लोग अपने घरों में रहना पसंद करते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा सर्दी होती है और इंतहाई बर्फबारी पड़ती है। लेकिन अगर हम इस बार की बात करें तो चिले कलान में हमें ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला। तकरीबन 7-8 फुट सुबह दरवाजे वहाँ खोल शीन शीन कहा जाता है कि कश्मीर में जो कश्मीर के लोग हैं वो सख्त मौसम होने की वजह से कश्मीर से जम्मू जाते थे। लेकिन अगर हम इस बार की बात करें तो कश्मीर का मौसम जम्मू से काफ़ी ज़्यादा गर्म है। बर्फबारी ना पड़ने की वजह से कश्मीर में हर कोई काफ़ी ज़्यादा परेशान है। हम सब इस बात से वाकिफ़ है कि कश्मीर सयाहत के लिए काफ़ी ज़्यादा मशहूर है, लेकिन इस बार की बात करें तो सयाह काफ़ी मायूस देखने को मिल रहे हैं। लोगों ने प्लान बनाया था कि यहाँ स्नो होगा, स्नोफॉल होगा, उसमें बढ़िया एंजॉय करेंगे फुल फैमिली के साथ, बट कुछ नहीं मिला। जैसा क्लाइमेट यहाँ है ऐसा क्लाइमेट हम लोग यहाँ एमपी में भी है। एक्साइटेड लगा था कि स्नो होगी, पर कुछ भी नहीं है यहाँ। जो एक्सपेक्टेड था वो तो ज़रा भी नहीं है। मतलब बर्फ़ के लिए आए थे, पर नेक्स्ट टाइम कंफर्म करके आएंगे लोकल से कि जब बर्फ गिरेगी तभी आएंगे। The economy of Kashmir heavily relies on agriculture, with rain and snow playing a crucial role in sustaining local climate, winter crops, horticulture and water resources. Kashmir, renowned for its picturesque snowfall, attracts tourists globally due to its beautiful landscapes. But talking about this year, due to the no snowfall season, it has diminished its allure, highlighting the importance of snowfall and rainfall in making Kashmir a beautiful and captivating destination. Actually, badqismati ये छन टूरिस्ट योत न की बल्कि कस युस तबक चाहे सो जमींदार चाहे सो माहीगीर चाहे टूरिस्ट असर पे वनस तीतजी वोर तीतजन वरियन मज वुच मे गोडनिक फिर यूत गसा वलरस आब कम। Gulmarg, a key tourist attraction in Kashmir, has suffered due to the no snowfall this season, impacting the flow of tourists and adversely affecting ski resorts. या बर्फ गिरता है, हमारा ये स्लेज चलता है, हमारा काम चलता है, यहाँ बर्फ से चलता है सब कुछ, यहाँ सब कुछ बर्फ ही चलता है। The lack of snowfall this season has not only hampered the local economy, especially in the tourism sector, but also has put a huge impact and strain on agriculture and water resources. शीनुक आब यो गसा और जंगेरस कुन या बाकिन इलाकन कुन गसा अमे सोद मतलब सोन ये ज़रात बना मे बसा अल्लाह ताला अगर न पन फजल कर कि मे बसा वारिया मुश्किलात पजन। Farmers may face challenges in winter crops due to the non-availability of water in streams and rivers. Additionally, the impact of no snowfall this season extends to the region's generation of electricity, especially through hydropower. As must as obvious. तो वक्त पे बारिश पे मिसाल 10 दुई 8 दुई 5 दुई पे बारिश सह दिवान फायदा ये सब्जी कामि मज शीन बसान कलिन बसान आब एवेलेबल कोल बसान आब वस वो तुम पान कोल पत्थर वन आब। दरियाए जहलम के सूखने की वजह से भी फिशर कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाले लोग भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। बाकिन वरियन मज ये आब रूद मे बसान वलरस रोज इत आब कहें या कह अगर ज़रियात वो मे बसान असर पेन अमे खतर या वस गाड़ रटान वस चाहे गाड़ 2 सेर बना या 3 सेर बना अगर तुम वो वस गाड़ 1 किलो या किलो बना वारिया असरात पे क्या शीन या रूद न पे मे बसान टूरिस्ट पे पे वारिया असर और सन फिशरमैन कम्युनिटी अमन पे पे बोड़ बार असर। People in Kashmir are praying for the timely arrival of rainfall and snowfall to restore normalcy. आखिर पर अल्लाह ताला से हमारी यही दुआ है कि वो अब हम पर मेहरबान आए, हमारे गुनाहों को माफ़ करे और जल्द से जल्द बर्फबारी और बारिश करे, ताकि आने वाले दिनों में हमें कोई भी तकलीफ़ों का सामना करना ना पड़े। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।